Good morning everyone, my dear students. As you know all that two books are prescribed in your syllabus of class 12th English. One is Flamingo and second is Vistas. In Flamingo, prose and poetry both sections are there, while in Vistas only prose section is there. So today we are going to start the poetry section of Flamingo. And the name of the second poem is An Elementary School Classroom in a Slum. So this is the second poem prescribed in your syllabus, that is written by Stephen Spender, who was an English poet and essayist. First of all, let us come to know about the poet Stephen Spender. Stephen Spender, who was born in London, England, who was an English poet and essayist. He left University College, Oxford, without taking a degree and went to Berlin in 1930. Spender actually took a keen interest in politics and declared himself to be a socialist and pacifist. Books by Stephen include Poems of Dedication, The Age of Being, The Creative Element, The Struggle of the Modern, and An Autobiography. This present poem, An Elementary School Classroom in a Slum, is actually about the condition of the elementary school that is situated in a slum area. The poet wants to attract the attention of the authority and the common people about the very miserable condition of the elementary classroom that is in a slum area. In this poem, we will come to know about the poor and miserable condition of the children of an elementary school. That is, writer wants to draw the attention about the inequality that is prevailed in our society. From the very first line of the poem, you can see about the condition of the children, how they are looking, how they are different from English medium schools or common schools, how the students are looking, how they are behaving in the schools of an elementary that is situated in a slum area. So in the very first paragraph, because you can see here first, second and third and fourth, four paragraphs are there in the poem. And in the very first poem, you can see in the very first paragraph, you will come to know about the condition of the children. Far, far from gusty waves, these children's faces. From the very first line, you can see the condition of the children. Far, far from gusty waves, these children's faces. Means you can see the condition of the children, you can see the faces of the children who are in the classroom of an elementary school that is situated in a slum area. In a slum area, there is one elementary school that is situated there, and in the first paragraph we will come to know about the condition of the children. The far, far from gusty waves, these children faces like rootless weeds. Weeds, my dear student, you know very well, weed mean unwanted plant. So their faces are looking, unke jo faces hain, जो चिल्ड्रंस के जो फेसेज हैं, उनके जो चेहरे जो हैं, वो बिल्कुल ऐसा लग रहा है रूटलेस वीड्स, जंगली पौधों की तरह से, बिल्कुल अनवांटेड प्लांट्स की तरह से, बिल्कुल उनके चेहरे जो है बिल्कुल बिखरे हुए लग रहे हैं. द हेयर टर्न राउंड देयर पैलर, और जो उनके बाल जो है पूरे क्या हैं, वो इधर उधर बिखरे हुए हैं, पूरा उनका चेहरा जो बिल्कुल रूटलेस वीड्स की तरह से बिल्कुल लग रहे हैं उनके चेहरे. द टॉल गर्ल विद हर वेट डाउन हेड, एंड वन टॉल गर्ल इज देयर इन द क्लासरूम that had put her head down. The tall girl, जो एक tall girl उस classroom में है, उसने अपने head को down करके रखा हुआ. She was not feeling well. The paper seeming boy with rat size. Here one symbolical word, the paper seeming boy, the boy who was looking like a paper. Paper mean very thin, बहुत दुबला पतला वो लड़का है, that was looking like a paper with rat size. Rat size, again it's a symbolical meaning. Rat eyes mean very small eyes, जैसे चूहे के जो eyes होते हैं बहुत छोटे छोटे अंदर की तरफ दसे होते हैं. Like that only, the paper seeming boy, one boy was in the class that was looking very thin, बिल्कुल paper की तरह से, and was having rat size.
द स्टंटेड अनलकी हेयर ऑफ ट्विस्टेड बोन्स रिसाइटिंग ऑफ फादर नाल डिजीज। और एक जो लड़के जो उस क्लास में स्टूडेंट जो उस क्लास में हैं वो बिल्कुल वही डिजीज़ को फेस कर रहे हैं जो कि उनके फादर्स ने फेस किया था। मींस ये जो उन्हें डिजीज़ मिले हुए बच्चे बिल्कुल ये विरासत में हेरिटेज में मिला हुआ है इनको अपने पेरेंट्स से, दे आर लुकिंग लाइक द सेम ओनली। हिज लेसन फ्रॉम हिज डेस्क एट बैक ऑफ द डीम क्लास वन अननोटेड स्वीट एंड यंग हिज आई लिव इन अ ड्रीम ऑफ स्क्वायरल्स गेम इन ट्री रूम अदर देन दिस एंड वन स्टूडेंट हु वॉज सिटिंग इन द कॉर्नर ऑफ द क्लास दैट वॉज लुकिंग वेरी डीम। तो उस क्लास में जो रोशनी है बहुत डीम है, बहुत ही हल्का धुंधलापन रोशनी है उसमें। एंड वन बॉय हु वॉज लुकिंग वेरी स्वीट एंड यंग वॉज सिटिंग इन द क्लास एट द बैक साइड, क्लास के में बिल्कुल पीछे बैठा हुआ है एक लड़का जो छोटा सा बहुत स्वीट और यंग दिख रहा है। हिज आईज लिव इन अ ड्रीम ऑफ स्क्वायरल्स गेम इन ट्री रूम अदर देन दिस। एक छोटा बच्चा जो क्लास में बिल्कुल पीछे बैठा हुआ है जो बहुत स्वीट और यंग दिख रहा है, उसकी जो आँखें हैं इट वॉज लुकिंग आउटसाइड, बाहर वो तरफ वो देख रहा है और बाहर एक पेड़ के पास जो गिलहरी खेल रही है उसको देखने में व्यस्त है। अननोटेड वन नोटेड इट इज रिटन वन अननोटेड वन बॉय वॉज देयर इन द क्लास रूम अननोटेड मीन उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा था। टीचर वॉज टीचिंग देयर बट नोबडी वॉज टेकिंग केयर ऑफ दैट बॉय कि वाई ही वॉज लुकिंग आउटसाइड ऑफ द क्लास। वो लड़का खिड़की से बाहर वह एक पेड़ के पास गिलहरी का खेल देखने में व्यस्त है बट नोबडी वॉज नोटिसिंग हिम, नोबडी वॉज टेकिंग केयर ऑफ हिम। तो यू कैन सी माय डियर स्टूडेंट इन द फर्स्ट पैराग्राफ द कंडीशन ऑफ द चिल्ड्रेन। पहले पैराग्राफ में हम लोगों ने स्टूडेंट्स को कंडीशन को देखा, चिल्ड्रेन जो उस क्लासरूम में एलिमेंट्री स्कूल में पढ़ रहे हैं उनके कंडीशन को हम लोगों ने देखा कि बिल्कुल वो बिल्कुल अलग दिखाई दे रहे हैं। उनके फेसेस जो हैं बिल्कुल एक रूटलेस वीड्स की तरह से, अनवांटेड प्लांट्स की तरह से हैं। उनके बाल जो बिखरे पड़े हैं बिल्कुल वो अलग तरह से लग रहे हैं। तो जो टॉल गर्ल है वो अपना हेड डाउन की हुई है। पेपर स्विमिंग बॉय जो एक लड़का जो है जो माल न्यूट्रिशन का केस है, जो बहुत दुबला पतला है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है उसने बहुत दिनों से खाना नहीं खाया है। पेपर स्विमिंग बॉय विथ रेड साइज, और ये जितने भी उनके जो ट्विस्टेड बोन्स, जितने भी उनको बीमारियां जो काइफोस्कोलियोसिस की जो प्रॉब्लम, जो उनकी बोन्स जो ट्विस्टेड हैं, ये सब उन्हें हेरिटेज में अपने पेरेंट्स से मिला हुआ है। और एक बच्चा जो है उस क्लास में ब्लैक लड़का जो है बिल्कुल पीछे बैठा हुआ है, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है, कोई टीचर ध्यान नहीं दे रहा है, वो बाहर एक पेड़ के पास गिलहरी का गेम देखने में व्यस्त है। सो इट मीन्स माई डियर स्टूडेंट यू कैन सी इन दिस पैराग्राफ यू हैव रेड अबाउट द कंडीशन ऑफ द चिल्ड्रेन हु आर रीडिंग इन द एलिमेंट्री स्कूल दैट वॉज सिचुएटेड इन अ स्लम एरिया। नाउ लेट अस सी द सेकेंड पैराग्राफ ऑन सोर क्रीम वॉल्स डोनेशंस। इन फर्स्ट पैराग्राफ माई डियर स्टूडेंट्स यू हैव कम टू नो अबाउट द कंडीशन ऑफ द चिल्ड्रेन। नाउ इन सेकेंड पैराग्राफ यू विल कम टू नो अबाउट द कंडीशन ऑफ द क्लासरूम। पहले पैराग्राफ में दोस्तों आप लोगों ने देखा बच्चों का कंडीशन, जो चिल्ड्रन की कंडीशन है एलिमेंट्री स्कूल का उसको देखा। अब दूसरे पैराग्राफ में आप देखेंगे ये क्लासरूम का कंडीशन, हाउ इट वॉज लुकिंग। नाउ सी द फ्रॉम द वेरी फर्स्ट लाइन ऑन सोर क्रीम वॉल्स डोनेशंस, और जो क्लासरूम की जो दीवारें हैं दैट हैज बिकम वेरी सोर, वेरी बहुत फेड हो चुका है, बहुत दिन से उसमें पेंट कलर नहीं लगा हुआ है इसलिए बहुत ही ज़्यादा वो डिसकलर हो चुका है, फेड हो चुका है दीवारें जो उसकी हैं। डोनेशंस एंड द डोनेटर्स नेम वर आल्सो रिटेन ऑन द वॉल ऑफ दैट क्लासरूम। क्लासरूम की जो दीवारें हैं बहुत फेड हो चुकी हैं, बहुत दिन से उस पर पेंट कलर नहीं हुआ है और उन दीवारों पे डोनेटर्स के नाम जो उन्होंने डोनेट किया है, उस पैसा दान दिया, चैरिटी दिया है, उनके नेम्स लिखे हुए हैं। शेक्सपियर्स हेड, और क्या है उस दीवारों पर देखते हैं, कमरे की दीवारों पर और क्या है, शेक्सपियर्स हेड वन इमेज, शेक्सपियर की एक फ़ोटो जो है वहाँ पर दीवार पर लगी हुई है। क्लाउडलेस एट डॉन अनदर पिक्चर वॉज देयर दैट वॉज क्लाउडलेस एट डॉन, बोर का एक सीन है जो उस पर एक पिक्चर लगा हुआ है दीवार पर। सिविलाइज डोम राइडिंग ऑल सिटीज बेल्ड फ्लावरी टायरोलिस वैली, टायरोलिस वैली माई डियर स्टूडेंट, टायरोलिस वैली इट्स अ काइंड ऑफ वैली दैट इज सिचुएटेड इन ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया में एक टायरोलिस वैली जो है वो एक फूलों के ऐसा कहा जाता है कि फ्लावरी या फूलों से भरा हुआ वो वैली है, घाटी है, जो कि बहुत सुंदर है। उसकी एक फ़ोटो उस क्लासरूम में लगी हुई है टायरोलिस वैली की, जो कि ऑस्ट्रिया में है। ओपन हैंडेड मैप अवॉर्डिंग द वर्ल्ड इट्स वर्ल्ड, उसके अलावा एक वर्ल्ड का मैप वहाँ क्लासरूम के दीवार पे लगा हुआ है। एंड येट फॉर दीज चिल्ड्रेन दीज विंडो इज नॉट दिस मैप देयर वर्ल्ड वे आर ऑल देयर फ्यूचर्स पेंटेड विद अ फॉग, और
यार क्लासरूम में क्या क्या लगा हुआ फिर से देखते हैं। डोनेटर्स नेम जो कि सबसे पहले तो दीवार बहुत ज़्यादा फेड हो चुका है। डोनेटर्स नेम लिखे हुए हैं, शेक्सपियर्स का एक पिक्चर लगा हुआ है, क्लाउडलेस डाउन का एक पिक्चर लगा हुआ है, सिविलाइज डोम के पिक्चर लगे हैं, और टायरोलिस वैली जो कि ऑस्ट्रिया में है, फूलों की घाटी कही जाती है, उसकी पिक्चर लगी हुई है, और इसके अलावा वर्ल्ड मैप उस क्लासरूम में लगा हुआ है। इतनी चीज़ें दीवारों पर लगी हुई हैं। बट फॉर दीज चिल्ड्रेन दीज विंडोज नॉट दिस मैप देयर वर्ल्ड, बट एक्चुअली वट एवर द सीन हैज बीन सोन ऑल अराउंड द वॉल ऑफ द क्लासरूम, दीज आर नॉट एक्चुअली द वर्ल्ड ऑफ दीज चिल्ड्रेन। ये जो सुंदर सुंदर घाटियाँ जो लगी हुई है, फूलों की घाटियाँ, सुंदर शेक्सपियर के वर्ल्ड मैप ये जो लगे हुए हैं, एक्चुअली ये जो हैं इन सब चीज़ों से इन बच्चों का कोई भी रिलेशन नहीं है, बिकॉज दीज चिल्ड्रेन आर वेरी पुअर। ये चिल्ड्रेन जो हैं जो एलिमेंट्री स्कूल में पढ़ रहे हैं, ये बहुत गरीब हैं, ये इस दुनिया को कभी नहीं देख सकते हैं। ये वर्ल्ड मैप जो है, ये सुंदर टायरोलिस वैली है, ना इसको कभी वो देख सकते हैं, ना कभी वहाँ पे जा सकते हैं, क्योंकि इनकी पूरी लाइफ जो है क्या है, वेयर ऑल देयर फ्यूचर्स पेंटेड विद अ फॉग। उनका जो वर्ल्ड है वो इसी स्लम एरिया में कन्फाइंड है, स्लम एरिया के अंदर ही वो कन्फाइंड है, यहीं वो जन्म लेते हैं और यहीं पर वो एक दिन मर जाते हैं, यहीं तक उनका जीवन सीमित है। टू मोर लाइन्स आर देयर इन द सेम पैराग्राफ, दो लाइनों और बचा हुआ सेकंड पैराग्राफ में। अ नैरो स्ट्रीट सील्ड इन विद अ लीड स्काई, फार फार फ्रॉम रिवर्स केप्स एंड स्टार्स ऑफ वर्ल्ड। वास्तव में इनका जो पूरा जीवन है ये एक नैरो स्ट्रीट, एक पतली गली में, जो स्लम एरिया का जो पतली गली है, इसी में ही उनकी पूरी दुनिया कन्फाइंड है, इन सब चीज़ों से वो दूर नहीं जा सकते। फार फ्रॉम रिवर्स केव्स एंड स्टार्स ऑफ वर्ल्ड, इतनी सुंदर जो नदियाँ, घाटियाँ, केव्स, चोटियाँ, और इतने सुंदर जो दुनिया है, इन तक ये बच्चे, ये स्लम चिल्ड्रन ये कभी नहीं पहुंच सकते हैं। इनकी पूरी जो दुनिया है इस स्लम एरिया में ही कन्फाइंड है, और यहीं तक उनका पूरा जीवन सीमित है, बिकॉज दे आर वेरी पुअर, दे कैन नॉट सर्वाइव दीज काइंड ऑफ ब्यूटिफुल वर्ल्ड। सो इन सेकेंड पैराग्राफ माई डियर स्टूडेंट वी हैव कम टू नो अबाउट द कंडीशन ऑफ द क्लासरूम। नाउ लेट अस सी द थर्ड पैराग्राफ। अब सेकेंड पैराग्राफ में हम लोगों ने जो पढ़ा क्लासरूम का कंडीशन कैसा है, क्या क्या दीवार पे फोटो लगा हुआ है, शेक्सपियर के फोटो, क्लाउडलेस एडाम के फोटो, टायरोलिस वैली के फोटो, वर्ल्ड मैप जो ये सब लगा हुआ है, उसके बारे में थर्ड पैराग्राफ में पोएट स्टीफन स्पेंडर उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं कि उन सब चीज़ों की क्या वैल्यू है बच्चों के लिए। लेट अस सी थर्ड पैराग्राफ। श्योरली शेक्सपियर इज विग्ड द मैप अ बैड एग्जाम्पल। अब पोएट स्टीफन स्पेंडर कहते हैं शेक्सपियर इज विग्ड, विग्ड इन द सेंस यहाँ क्या है, पहले हम देखते हैं शेक्सपियर इज विग्ड क्या सेंस है। शेक्सपियर इज विग्ड मीन्स शेक्सपियर इज यूजलेस इन दैट क्लासरूम, शेक्सपियर इज मीनिंगलेस इन दैट क्लासरूम, बिकॉज दो चिल्ड्रन कैन नेवर नो अबाउट हु वॉज शेक्सपियर, हाउ ग्रेट ही वॉज। शेक्सपियर उन बच्चों के लिए यूजलेस है, मीनिंगलेस है, क्योंकि वो स्लम एरिया के जो बच्चे हैं वो शेक्सपियर के बारे में कभी नहीं जान पाएंगे कि उनका क्या कंट्रीब्यूशन इंग्लिश लिटरेचर के लिए था, वो कितने महान थे, कौन थे, वो बच्चे कभी नहीं जान पाएंगे। दैट्स वाई द पिक्चर ऑफ शेक्सपियर इन दैट क्लासरूम वॉज मीनिंगलेस अकॉर्डिंग टू द पोएट स्टीफन स्पेंडर। पोएट स्टीफन स्पेंडर कहते हैं शेक्सपियर का जो इमेज लगा हुआ है उस क्लासरूम में वो यूजलेस है, द मैप अ बैड एग्जाम्पल, और जो वर्ल्ड मैप लगा हुआ है उस क्लासरूम में दैट इज अ बैड एग्जाम्पल, अगेन इट्स अ यूजलेस एग्जाम्पल, बेकार है, बिल्कुल यूजलेस है बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे इन दुनिया को कभी देख नहीं पाएंगे और न ही कभी शेक्सपियर के बारे में जान पाएंगे। दैट्स वाई दीज ऑल थिंग्स आर यूजलेस फॉर दो चिल्ड्रेन, विथ शिप्स एंड सन एंड लव टेम्पटिंग देम टू स्टील। और क्योंकि जब ये शिप, ये सन, ये लव, ये सब सुंदर चीज़ें देखेंगे तो वो कुछ नहीं कर सकते हैं, और ये सब चीज़ें टेम्प्ट मीन टू अट्रैक्ट, टू अल्योर, उन्हें अट्रैक्ट करेगी इन सब चीज़ों को चुराने के लिए, इन सब चीज़ों को पाने के लिए। बट एक्चुअली दे कैन नॉट सर्वाइव फॉर लाइव्स देयर स्लाइली टर्न इन देयर क्रैम्ड होल फ्रॉम फॉग टू एंडलेस नाइट। लेकिन इन सब चीज़ों को, इन सुंदर दुनिया को वे कभी नहीं पा सकते हैं, बिकॉज दे कैन नॉट कम फ्रॉम देयर क्रैम्ड होल दैट वॉज फॉग टू एंडलेस नाइट, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग से लेट नाइट इनकी जो पूरी दुनिया है ये इसी स्लम एरिया में कन्फाइंड है। इन सुंदर दुनिया जो अच्छी चीज़ें जो हैं, ब्यूटीफुल वर्ल्ड, वर्ल्ड मैप, टायरोलिस वैली, इन चीज़ों की पाने की कोशिश वो कर सकते हैं, बट दे कैन नेवर गेट इट, वो कभी उसे नहीं पा सकते हैं। ऑन देयर स्लैग हीप दी चिल्ड्रेन वियर स्किन पीप्ड थ्रो बाई बोन्स एंड स्पेकल्ड ऑफ स्टील विद मेंडेड ग्लास। और
ऑन देयर स्लैग हीप, जो ये कचरे के कूड़े के ढेर में जो बच्चे रहते हैं, दी चिल्ड्रन वियर स्किन्ड पीप्ड थ्रू बाई बोन्स, और ये बच्चे इतने दुबले पतले, इतने माल न्यूट्रिटेड हैं वो, कि उनकी जो हड्डियाँ हैं वो उनकी स्किन से बाहर पीप कर रही, झाँक रही, देख रही, मतलब बहुत दुबले पतले, लाइक अ पेपर वी हैव रेड ऑलरेडी, एंड स्पेक्टेकल्स ऑफ स्टील विद मेंडेड ग्लास लाइक बॉटल बीट्स ऑन स्टोर, और कुछ बच्चे जिनकी आइज बहुत कमज़ोर हो चुकी है, जो स्टील के जो स्पेक्टेकल पहन रहे हैं, चश्मा पहन रहे हैं, दैट वॉज विद मेंडेड ग्लास, उनके शीशे जो है कई जगह से टूटे हुए हैं, और लाइक बॉटल बीट्स ऑन स्टोन, ऐसा लग रहा है स्टोन पे ये बॉटल के बीट्स, शीशे के बीट्स लगाए गए हैं, मीन्स दी चिल्ड्रन आर द केसेज ऑफ द मॉल न्यूट्रिशन, बहुत दुबले पतले पेपर स्विमिंग की तरह से, और उनकी हड्डियाँ बिल्कुल उनकी स्किन से बाहर निकल रही हैं, और वो जो चश्मे पहने हुए हैं, स्पेक्टिकल पहने हैं, वो बिल्कुल टूटे हुए ग्लासेस से किसी तरह से जोड़कर बनाया गया, ऑल ऑफ देयर टाइम एंड स्पेस आर फॉगी सम सो ब्लॉट देयर मैप्स विद स्लम एज बिग एज डूम। तो पोएट ओवरऑल इस पैराग्राफ में यही कहना चाह रहा है कि जो भी उस क्लासरूम में जो पिक्चर्स, जो फोटोग्राफ जो लगाए गए हैं, दे आर यूजलेस, एंड एक्चुअली पोएट मीन टू से एक्चुअली इफ यू वॉन्ट टू शो द वर्ल्ड मैप सो ब्लॉट देयर मैप्स विद स्लम एज बिग एज डूम। तो पोएट कह रहे हैं यहाँ पर अगर वास्तव में वर्ल्ड मैप लगाना ही है तो उस वर्ल्ड मैप में उस स्लम एरिया को भी दिखाया जाए, कितना बड़ा स्लम एरिया जो है यहाँ पर जहाँ पर ये बच्चे रहते हैं, उस वर्ल्ड मैप उस स्लम एरिया को भी दिखाया जाना चाहिए, एक्चुअल वर्ल्ड उन्हें दिखाया जाना चाहिए। सो इन द लास्ट पैराग्राफ, फोर्थ पैराग्राफ, पोएट इज अपीलिंग टू द कंसर्न अथॉरिटी, टू द गवर्नर, टू द गवर्नमेंट, टू टेक केयर ऑफ दीज स्टूडेंट्स सो दैट दीज स्टूडेंट्स कैन ऑल्सो गेट क्वालिटी एजुकेशन। नाउ लेट अस सी द फोर्थ एंड द लास्ट पैराग्राफ, अनलेस गवर्नर, इंस्पेक्टर, विजिटर, दिस मैप बिकम्स देयर विंडो एंड दीज विंडो दैट शट अपॉन देयर लाइफ्स लाइक कैटाकॉम्ब्स। और लास्ट पैराग्राफ में पोएट स्टीफन स्पेंडर कहते हैं, अनलेस गवर्नर, इंस्पेक्टर एंड विजिटर, द गवर्नर, इंस्पेक्टर, विजिटर, हु एवर आर कंसर्न अथॉरिटीज आर देयर, दे मस्ट टेक केयर ऑफ दीज चिल्ड्रेन, दीज एलिमेंट्री स्कूल्स, सो दैट दीज स्टूडेंट्स कैन ऑल्सो गेट क्वालिटी एजुकेशन, उन्हें भी क्वालिटी एजुकेशन, अच्छी एजुकेशन मिल सके। तो गवर्नर को, इंस्पेक्टर, विजिटर जो भी हैं, उनको इन स्कूल्स का, इन बच्चों का प्रॉपर केयर करना चाहिए। दिस मैप बिकम्स देयर विंडो एंड दीज विंडो दैट शट अपॉन देयर लाइफ लाइक कैटाकॉम्ब, कैटाकॉम्ब इन कब्रिस्तान। और ये जो मैप है, वर्ल्ड मैप जो लगा हुआ है, ये इनके किसी भी काम का नहीं, यूजलेस है, और ये तभी पॉसिबल है जब गवर्नर, गवर्नमेंट, इंस्ट्रक्टर जो हैं इसका प्रॉपर केयर लेंगे, अदरवाइज इनकी लाइफ का जो डोर है वो ऐसे ही हमेशा ही बंद रहेगा और ऐसे ही हमेशा रह जाएंगे ये। ब्रेक ओ ब्रेक ओपन टिल दे ब्रेक द टाउन, और इन स्लम एरिया को पोएट कहते हैं, इन स्लम एरिया जितने भी, सबको ब्रेक कर देना चाहिए, सबको ख़त्म कर देना चाहिए, सारे बच्चे समान हों, इनइक्वालिटी खत्म हो जानी चाहिए, और इनको ब्रेक कर देना चाहिए, अदरवाइज दे विल ब्रेक द टाउन, अदरवाइज ऐसे ही स्लम एरिया बढ़ते रहा, लेकिन ऐसा होगा पूरी दुनिया में केवल स्लम ही स्लम होगा। एंड शो द चिल्ड्रन टू ग्रीन फील्ड एंड मेक देयर वर्ल्ड रन अज्योर ऑन गोल्ड सैंड, और पोएट कहते हैं कि इस तरह के स्लम को ब्रेक कर देना चाहिए, और इन चिल्ड्रन जो हैं यहाँ के, जो स्लम एरिया के जो चिल्ड्रन हैं, इनको भी बराबर का इक्वलिटी मिलना चाहिए, इक्वलिटी के बेस पे इनको प्रॉपर एजुकेशन मिलना चाहिए, ग्रीन फील्ड, ग्रीन फील्ड में उनको एजुकेशन, इनको हर तरह के प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज़ मिलने चाहिए इन बच्चों को भी। एंड मेक देयर वर्ल्ड रन अज्योर ऑन गोल्ड नेट एंड लेट देयर टंग्स रन नेक्ड इन टू द बुक्स द वाइट एंड ग्रीन लीव्स ओपन, और इन बच्चों को भी प्रॉपर एजुकेशन मिलना चाहिए जिससे ये भी अपना फ्यूचर को डेवलप कर सके और अपने लाइफ को सिक्योर कर सकें, अच्छे से पढ़ाई कर सकें, सारी चीज़ें इनको फैसिलिटी मिलनी चाहिए। बिकॉज हिस्ट्री देयर्स हूज लैंग्वेज इज द सन, बिकॉज हिस्ट्री उन्हीं को लर्न करता है जो कि बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, इम्प्रेसिव होते हैं, प्रतिभाशाली होते हैं। इसलिए पोएट स्टीफन स्पेंडर कहते हैं कि इन बच्चों को भी प्रॉपर एजुकेशन, क्वालिटी बेस्ड एजुकेशन, और सबसे बड़ी चीज़ इक्वालिटी मिलनी चाहिए। बिकॉज माय डियर स्टूडेंट, एवरीबडी नोज टुडेज द कंडीशन ऑफ एलिमेंट्री स्कूल, एलिमेंट्री स्कूल, प्राइमरी स्कूल से कंडीशन हम लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि इसकी कंडीशन इस समय कैसी है। इसलिए पोएट स्टीफन स्पेंडर ये अपील करते हैं गवर्नमेंट से, अथॉरिटीज से, कि इन बच्चों का भी प्रॉपर केयर किया जाए ताकि ये भी क्वालिटी बेस्ड एजुकेशन पा सके। सो इन दिस वे माय डियर स्टूडेंट, वी हैव कंप्लीटेड द चैप्टर एलिमेंट्री स्कूल क्लासरूम इन अ स्लम एरिया, एंड
आई होप यू हैव कम टू नो यू हैव गॉट द सब्सटेंस ऑफ द चैप्टर। तो आशा करता हूँ माय डियर स्टूडेंट्स कि इस वीडियो से इस चैप्टर का कॉन्सेप्ट बिल्कुल ही आपका क्लियर हो गया होगा। सो वी विल मीट अगेन इन द नेक्स्ट वीडियो एंड थैंक यू।